बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे नाज़रीन, उम्मीद है इंशाल्लाह खैर वफियत से होंगे आप। हमारे एक बुजुर्ग हैं, उन्होंने सवाल किया है कि नमाजी हजरात जब रुकू और सजदे में जाते हैं तो उनकी कमर से उठने, उनके घुटनों से कड़ाकों की आवाज़ें आती हैं। जिस तरह हड्डियाँ खुश्क होती हैं, जोड़ खुश्क हो गए हैं तो आवाज़ें आती हैं, कड़कड़ की आवाज़ें आती हैं। इसका कोई आसान सा इलाज बता दिया जाए। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि वो आवाज़ें निकलती क्यों हैं। जब जिस्म के अंदर रतूबात की, कुदरती रतूबात की कमी हो जाती है, जोड़ों के दरमियान जो लुब्रिकेशन वाला मादा होता है वो कम पड़ जाता है, तब जोड़ों के अंदर से ऐसी कड़कड़ की या कड़ाके जिसको कहते हैं उनकी आवाज़ें निकलना शुरू हो जाती हैं। और ऐसे लगता है जिस तरह जोड़ उतर गया है। साथ जो बंदा होता है उसको ऐसे ही महसूस होता है। और बाज़ दफ़ा इस सर्द मौसम में कमर में और घुटनों में दर्द भी शुरू हो जाता है। तो इसका इलाज सबसे पहले ग़िज़ा की तरफ आते हैं। तो ऐसी ग़िज़ाएं आपने बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करनी जो जिस्म के अंदर पहले खुश्की और ज़्यादा खुश्की पैदा करे। अपनी ग़िज़ा के अंदर हस्बे इस्तिताअत ड्राई फ्रूट्स और जो कुदरती तेल है, उसमें जैतून का तेल है, उसमें देसी घी है, उसमें बादाम का तेल है, हस्बे इस्तिताअत कह रहा हूँ, वो ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। दूध में डाल के इस्तेमाल कर लें, सालन में, सब्जी तरकारी में डाल के इस्तेमाल कर लें, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। तो दवाई के तौर पे हम जो नुस्खा आपके लिए तजवीज़ करते हैं, ये चीज़ें आपको पंसार स्टोर से मिलेंगी। हम कोशिश तो करते हैं कि वो लिख के आपको बता दिया जाए, तो अगर फिर भी ना हो तो फिर वीडियो को 2 बार सुन के ना देख के तो आप अपना नुस्खा नोट करने की कोशिश किया करें। तो उसमें सबसे पहले हम आते हैं नुस्खे की तरफ। उसमें है सुरंजा शीरी, जंजबील, मूसली सफ़ेद, असगंध नगोरी, खार खस्क यानी भखड़ा, मग्ज बनौला, मग्ज बादाम और गूंद बबूल यानी गूंद कीकर। 8 चीजें हैं, 8 चीजें। इनको आप ले लें, बराबर वजन साफ कर लें और पंसार स्टोर से ही बारीक करवा लें। चाइना चक्कियां होती हैं उनके पास। आपकी जो ग्राइंडर है, घर वाला ग्राइंडर जो है, वो इसको नहीं पीस सकेगा, उसके ब्लेड टूट जाएंगे। अच्छा, ये चीजें बराबर वजन लेके इनको इंतहाई बारीक कर लें। अगर आपको ज़ियाबितस नहीं है, शुगर नहीं है, उसमें थोड़ा सा मीठा शामिल कर लें, गुड़, शक्कर या इसमें चीनी भी, मिश्री भी शामिल की जा सकती है। अगर आपको ज़ियाबितस का आर्जा लाहिक है तो इसमें आप मीठा शामिल ना कीजिए। इसका पाउडर आपने तैयार कर लिया। अच्छा, इसकी मिकदार खुराक है ½ टी स्पून। सुबह और शाम गर्म दूध लेके हस्बे इस्तिताअत 1 गिलास, 1.5 गिलास, आधा गिलास, जितना मुयस्सर हो, तो दूध के साथ, गर्म दूध के साथ आप ये मुसलसल इस्तेमाल करें। अगर आपको 1 महीना भी इस्तेमाल करना पड़े, 1.5 महीना भी इस्तेमाल करना पड़े, तो करें इसे। इससे आपको जो फायदा होगा वो ये, एक तो आपके वो जो पेशाब आता है ना, बार बार तंग करता है सर्दी में, वो भी नहीं आएगा, इंशाल्लाह कंट्रोल हो जाएगा। दूसरे नंबर पर जोड़ों का दर्द कुदरती तौर पे कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा और जो जोड़ों के दरमियान लुब्रिकेशन है वो भी बेहतर होना शुरू हो जाएगी। और आपकी जो जोड़ों से आवाजें आती है ना रुकू सजदे करते हुए, वो भी ठीक हो जाएंगी इंशाल्लाह। तो ये बहुत ही इफेक्टिव नुस्खा है, अल्लाह की रहमत से इंतहाई कामयाब नुस्खा है। आप इसको नोट कर लें, बनवाएं, इस्तेमाल करें और नमाज के बाद इस मिस्कीन के लिए दुआ भी कर दिया करें। और मैं आपसे इल्तिमास करता हूं, अपने नए आने वाले व्यूअर्स जो हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इन वीडियोस के, जितनी वीडियोस देखते हैं जो आपको पसंद हो, जिसके रिजल्ट आपको मिल रहे हैं, उनके जो लिंक्स हैं उनको भी शेयर किया करें ताकि किसी और का भी भला हो जाए। दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।